मेरे पास आया टुल्लू पंप, जिसको चालू करने पे इसका प्रेशर थोड़ा सा भी नहीं था। तो चलिए इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो खोल के अब प्लास की मदद से ठोक ठोक के बाहर निकालेंगे। फिर इसके कपलर को निकाल करके नए वायल सील को फिक्स करने से पहले उसमें अच्छी तरह से ग्रीस लगा लेंगे, ताकि वो और सिक्योर हो जाए, लीकेज ना हो। फिर एक पाइप की मदद से इसको अच्छी तरह से ठोक लेंगे। दूसरी वाली वायल सील भी लगाने के बाद कपलर को फिक्स कर लेंगे। सारे काम हो जाने के बाद बारी आती है टेस्टिंग की। काफ़ी अच्छी तरीके से पानी दे रही है प्रेशर के साथ, तो इस वीडियो को ले जरूर से कर